हो। मैं देवेंद्र कुमार, एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट। स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों, मैं आज आपके सामने एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूँ। वो है हिचकी, यानी कि हिकअप। आखिर क्यों होता है हिकअप, क्यों आती है हिचकी, क्या कारण होते हैं? तो दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि फेफड़े और पेट के बीच में जो डायफ्राम होता है, ये फेफड़े और पेट के बीच में जो डायफ्राम होता है, उसके मांसपेशियों के बीच में जो पसलियों में वो जो गैस है वो संकोचन करने लग जाती है, जिसकी वजह से हिचकी आती है। तो जैसे कि मान्यता है कि एक बार जो है हिचकी आती है तो कहते हैं कि कोई याद कर रहा है, दो आती है तो उसको मजाक में ले लेते हैं, और जब वो बार बार आती है तो वो कहीं ना कहीं परेशानी का सबब बन जाती है। तो दोस्तों, वाकई में हिचकी अगर दो से ज़्यादा आए, बार बार आए, तो वाकई में परेशानी का सबब है। हालांकि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसका मेरे पास एक, आप मेरे YouTube चैनल पर जाएंगे तो एक टेस्ट मनी भी है, आप उसको देख सकते हैं। तो एक मेरे पेशेंट हैं मोनिंदर, और उनको जो है हिचकी आई थी लगातार 9 दिन तक। तो सोचिए कितनी परेशानी में रहे होंगे। और उनने बहुत तरह के जो है नुस्खे भी किए थे, बहुत तरह के उपाय किए थे। तो मात्र मैंने वही पॉइंट जो है, जो मैं आज आपको बता रहा हूँ, मैंने एक ही पॉइंट से उनके मात्र 15 मिनट के अंदर हिचकी को ठीक किया था। तो ये मेरे खुद का पर्सनली जो है एक्यूप्रेशर पॉइंट है। तो मैं इसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। हो सकता है कि आपको लाभ मिले, हो सकता है कि आपको लाभ ना मिले। अगर आपको लाभ नहीं मिलता है तो मैं सेकंड पार्ट भी इसका ज़रूर बनाऊंगा, जिसमें आपको 100% लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, चलते हैं, देखते हैं वो कौन सा पॉइंट है। तो ये इसकी जो लोकेशन पड़ती है, यहाँ पे पड़ती है। ये जो है लेव 1 पॉइंट इसको कहेंगे, क्योंकि इसकी एनर्जी को सीडेट करना है, यानी कि घटाना है। जो थेरेपिस्ट हैं वो जानते हैं कि लेव 1 पॉइंट क्या होता है। यहाँ पे क्या करेंगे, हम डॉक्टर टेप लेंगे। और ये पीला वाला जो मैग्नेट है, ये ऊपर होना चाहिए और स्क्रीन पे टच येलो होना चाहिए। इसको हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं। ये लीवर की मेरिडियन का पॉइंट है, जिससे पूरी जो लीवर की मेरिडियन है वो सीडेट है। आप मात्र अगर इस पॉइंट को भी मात्र कर लेंगे, आपको कुछ ही मिनटों के अंदर आपको इसका रिजल्ट आने शुरू हो जाएगा। और इसको 8 घंटे से 12 घंटे लगाना होगा, और आप देखिए कि आपकी हिचकी में आराम आएगा। देखिए कितना ईजी। तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये जो पॉइंट है, वाकई में इससे आराम आपको हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपको आराम नहीं हुआ है तो भी बताइए, आराम हुआ है तो भी बताइए। और जल्दी मैं पार्ट 2 जो है इसका बनाऊंगा, जिसमें कुछ एडवांस एक्यूप्रेशर होंगे पॉइंट, जो कि किताबों द्वारा लिखित होंगे। और दोस्तों, बताना चाहता हूँ कि मुझे टाइम नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से मैं वीडियो को अपने कम शूट कर पाता हूँ। आपने देखा होगा कि मैं हफ्ते या 2 हफ्ते में एक ही बार वीडियो को शूट कर पाता हूँ। तो मैं कोशिश करूँगा जब भी समय मिलेगा, मैं जब भी वीडियो को कुछ न कुछ नए टॉपिक के साथ आपके सामने प्रस्तुत कर दिया करूँगा। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो ज़रूर उसको प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए चैनल को, और जानकारी को ज़रूर शेयर करिए, ताकि औरों का भी भला हो सके। क्योंकि ये एक हेल्थ चैनल है, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। ठीक है, आशा करता हूँ ये मेरी वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। धन्यवाद।